الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى والذين هم لفروجهم حافظون وقال النبي صلى الله عليه وسلم النظر سهم مسموم من سهام إبليس أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگو عزیز دوستو دینی اسلامی بھائیو اللہ رب العالمین نے اس انسان کو بنایا اس انسان کو پیدا فرمایا اور اس انسان کے اندر جو صفات جو طبیعتیں جو خصلتیں جو عادتیں رکھی ہیں وہ اللہ سے زیادہ کوئی نہیں جان سکتا اللہ رب العالمین نے اس انسان کے اندر اپنے جنس مخالف کے مقابلے میں ایک کشش رکھی ہے اور ایک فطری تقاضا رکھا ہے اور اللہ رب العالمین نے اس فطری تقاضے کو پورا کرنے سے روکا نہیں ہے اس کے لیے ایک حد مقرر کر دی اسلام چونکہ دین فطرت ہے تو اس لیے اسلام نے اس فطری تقاضے کو پورا کرنے کے لیے انسانوں کو ایک ضابطہ عطا کیا ہے ایک حد عطا کی ہے کہ اس حد میں رہتے ہوئے تم اپنے فطری تقاضے کو پورا کر لو اسلام کے علاوہ جو دیگر مذاہب ہیں اس میں فطرت سے بغاوت کرنا یہ کمال کی علامت سمجھا جاتا ہے مثلا عیسائی مذہب ہے عیسائی مذہب کے اندر انسان اس وقت تک اپنے کمال کو نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ وہ فطرت سے بغاوت نہ کر لے سوئے نہیں کھائے نہیں پیئے نہیں اپنے فطری تقاضوں کو جنسی خواہشات کو پورا نہ کرے تب جا کے وہ کامل اور مکمل بنتا ہے اور اس نظام کا انہوں نے نام رکھا ہے رہبانیت اور اس نظام کو فالو کرنے والے جو حضرات ہوتے ہیں ان کا نام رکھا راہب اور جو خواتین ہوتی ہیں ان کا نام رکھا راہبہ اور نن اور یہ نظام بنایا کہ اپنے گھر بار کو چھوڑ کر ان کی عبادت گاہ جس کو چرچ کہتے ہیں اس میں آ کر مجاہدات کیے جائیں فطری تقاضوں کو کچلا جائے جب فطری تقاضوں کو کچلا جائے گا تو اس کے نتیجے میں اللہ کا قرب حاصل ہوگا ان کا فلسفہ ہے تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ جگہیں جو عبادت کے نام پہ بنائی گئیں وہ جگہیں جو اللہ کی یاد کے نام پہ بنائی گئیں وہ جگہیں جو اللہ کے قرب کو حاصل کرنے کے لیے بنائی گئیں وہ اللہ کی نافرمانی کے اڈے بن گئے راہب بھی وہاں رہ رہے ہیں راہبہ بھی وہاں رہ رہی ہیں اور شیطان چونکہ جال بنتا رہتا ہے جال بنتا رہتا ہے اور شیطان نے کہہ دیا تھا کہ میں اس انسان سے انتقام لے کر رہوں گا اور ایک بڑی جماعت کو جنت میں جگانے سے روک دوں گا تو اس نے ان کے دماغ میں ڈالا پہلی چال چلی وہ چال یہ چلی
कि उनसे कहा कि देखो तुम शादी ना करो, जब शादी नहीं करोगे नफ्स को कुचलने का मौका आएगा तो उसके नतीजे के अंदर अल्लाह के कुर्ब की मनाजिल तय हो जाएंगे। फिर दूसरी चाल ये चली कि नफ्स के अंदर तकाजा शदीद हो और तकाजा शदीद होने के बाद उस तकाजे के खिलाफ बगावत की जाए तो अल्लाह का ज्यादा कुर्ब हासिल होगा। तो इसलिए ऐसा करो कि मर्द औरत एक ही कमरे में ठहरें। जब एक ही कमरे में ठहरेंगे तो जाहिर सी बात है एक दूसरे की तरफ मैलान होगा। जब एक दूसरे की तरफ मैलान होगा तो इस मैलान को कुचलने का नाम रहबानियत है, इस मैलान को कुचलने का नाम दिल्लाहियत है। तो जब इस मैलान को कुचलोगे तो तुम अल्लाह का कुर्ब ज्यादा जल्दी हासिल कर सको। तो दूसरी चाल चल के मर्द औरत को एक कमरे तक पहुंचा दिया। फिर तीसरा बार ये किया कि अभी भी एक इम्तिहान का मरहला है और वो मरहला ये है कि तुम और मर्द औरत दोनों एक चारपाई पे हो और तुम तकाजा पूरा ना करो तो ये अल्लाह का कुर्ब का बायस बनेगा। तो शैतान बहला फुसला के बहला फुसला कर वो लेके आ गया एक ऐसे मकाम पर जिस मकाम के ऊपर जरूर भी जरूर गलती होनी है। फिर गलतियां होना शुरू हुई, कोताहियां होना शुरू हुई और कोताहियों के अंदर बदकिस्मती से बाज कोताहियां तारीख दिन के तौर पर मनाई जाने लगी। जैसे वैलेंटाइन डे मनाते हैं, इश्क का दिन मनाते हैं कि सेंट वैलेंटाइन ने एक राहिबा से गुनाह किया था, उस गुनाह के अंजाम के तौर पर उसको कत्ल कर दिया गया, तो उसकी याद के अंदर जो दिन मनाते हैं बदकिस्मती से मुसलमान भी मनाने लगे। गैर इस्लामी दिन और गैर इस्लामी तरीका, गैर फितरी तरीका, गैर अखलाकी तरीका वो लाइमी के अंदर माशे का हिस्सा बनता चला गया। तो उसका नतीजा ये हुआ कि आज यूरोप के माशरे के अंदर जब हिसाब किताब किया गया तो 75% से ज्यादा ऐसी नस्ल तैयार हो चुकी है जो हरामजादा और हरामजादी, यानी उनके बाप और माँ निकाह इज्तिवाजी से मुंसलिक नहीं हुए और बच्चे की पैदाइश हो गई। तो अब ऐसे माशरे के अंदर वो खानदानी अकदार, वो खानदानी अखलाक, वो खानदानी शराफत, वो खानदानी करामत कहां से आएगी, वो खानदानी सोच कहां से आएगी, वो इंसानियत की हमदर्दी कहां से आएगी, वो इंसानियत का लिहाज कहां से आएगा। इसके बरखिलाफ इस्लाम को देखिए, इस्लाम ने हमको जो अहकाम दिए वो फितरत के आइन मुताबिक हैं और उन अहकाम का लिहाज करके हम फितरत के मुताबिक जिंदगी गुजारते हुए अल्लाह का कुर्ब हासिल कर सकते हैं। इस्लाम ने कहा कि तुम्हारे अंदर चाहे मर्द हो औरत हो जिनसी ख्वाहिश रखी, अब इस जिनसी ख्वाहिश को नाजायज तरीके से पूरा न करो बल्कि उसका जायज तरीका है और वो जायज तरीका निकाह का है। इस जायज तरीके से तुम अपनी जिनसी ख्वाहिश पूरी करोगे तो तुमको सवाब मिलेगा। एक सहाबी ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, जो हम अपनी बीवी से इज्तिवाजी ताल्लुक कायम करते हैं क्या इस पे भी सवाब मिलेगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये मुझे बतलाओ कि अगर तुम गलत रास्ते से इस चीज को पूरा करते तो क्या गुनाह नहीं मिलता, क्या आजाब ना होता? तो उन्होंने कहा यकीनन होता अल्लाह के रसूल। तो फिर कह रहे कि जायज तरीके से अल्लाह के हुक्म के मुताबिक पूरा करोगे तो इसमें सवाब क्यों नहीं मिलेगा? तो इस्लाम ने इसको सवाब का जरिया करार दिया, अल्लाह के कुर्ब का जरिया करार दिया, क्योंकि नस्ल इंसानी की अफजाइश का जरिया भी यही है और एक पाकीजा नस्ल के परवान चढ़ने का जरिया भी यही है, माशरे के अंदर माशरती बुराइयों के खत्म होने का जरिया भी यही है,
بے حیائی سے روکنے کا ذریعہ بھی یہی ہے اور بچوں کی صحیح تربیت کرنے کی ذمہ داری بھی اسی نتیجے میں آتی ہے کہ باپ بھی اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے، ماں بھی اپنی ذمہ داری سمجھتی ہے، تو اس کے نتیجے میں ایسا معاشرہ وجود میں آتا ہے جو ذمہ دار معاشرہ ہوتا ہے، جو حواس بافتہ معاشرہ نہیں ہوتا بلکہ بہت زیادہ حساس اور بہت زیادہ ہمدردی کی صفات سے متصف معاشرہ وجود میں آتا ہے۔ لیکن بدقسمتی سے بہت ساری چیزیں فیشن کے طور پر ہمارے معاشرے کے اندر سرایت کر گئی۔ معاشرے کے اندر سرایت کر جانے کے نتیجے کے اندر ہو یہ رہا ہے کہ نکاح اتنا مشکل کر دیا جا رہا ہے، اتنا مشکل کر دیا جا رہا ہے کہ اس کے نتیجے میں گناہ آسان ہو رہا ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ رب العالمین نے نکاح کو اتنا آسان کیا تھا، اتنا آسان کیا تھا کہ جس کی کوئی انتہا نہیں۔ اب دونوں میں فرق دیکھیے، عیسائی مذہب کے اندر نکاح کرنا ہے تو آپ کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ چرچ میں جائیں، آپ کے لیے ضروری یہ ہے کہ پادری سے ٹائم لیں، اس ٹائم کے اندر آپ تشریف لائیں اور اس ٹائم میں تشریف لا کر پادری دونوں کو نکاح کے بندھن میں باندھے گا، یہ ان کا طریقہ ہے۔ اور نکاح کے بعد جو قوانین یورپ کے اندر ہیں وہ ایسے قوانین ہیں کہ اگر نکاح ہو گیا تو نکاح کے بعد جو ذمہ داریاں ہیں، جو تقاضے ہیں، اور نکاح اگر ختم ہو رہا ہے تو ختم ہونے کے نتیجے میں مرد پلاش ہو جائے، بالکل تباہ برباد ہو جائے، ایسے قوانین بنائے گئے کہ انسان فطرت کے خلاف بغاوت میں مجبور ہو جائے۔ اور اسلام نے کیا کہا؟ اسلام نے کہا کہ تم اس فطری تقاضے کو پورا کرنا چاہتے ہو تو اس کا طریقہ یہ ہے، دو گواہ لے آؤ، اور دو گواہ لانے کے بعد ان گواہوں کے سامنے لڑکا اور لڑکی ایجاب و قبول کریں، اور دولہا کو اگر خطبہ پڑھنا آتا ہے نکاح کا، خطبہ مسنونہ، یہ خطبہ واجب بھی نہیں، خطبہ مسنونہ پڑھنا آتا ہے تو دولہا خود خطبہ پڑھ لے، اور تم اس ایجاب و قبول کو مسجد کے اندر بھی کرنے کے پابند نہیں ہو، اس ایجاب و قبول کے سلسلے میں تم کسی بڑے محفل میں بھی جانے کے پابند نہیں ہو، تم گھر کے اندر بیٹھ کر اپنے بڑوں کے سامنے، اب دو گواہوں کے سامنے تم ایجاب و قبول کر لو، نکاح ہو گیا۔ اتنا آسان بنایا۔ اس کو آسان کیوں بنایا؟ آسان اس لیے بنایا کہ آپ دنیا کے اندر اگر غور کریں گے کہ انسان کی جو نیڈس ہیں، بنیادی ضروریات ہیں، اللہ رب العالمین نے ان بنیادی ضروریات کو بالکل ارزاں کر دیا ہے، آسان کر دیا ہے۔ آپ کی بنیادی ضرورت سانس ہے تو سانس لینے کے لیے آپ کو کچھ اہتمام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ رب العالمین نے جو ناک بنائی ہے، منہ بنایا ہے، اس کے ذریعے سے سانس جاری آ رہی ہے۔ انسانی ضروریات میں پانی ہے، اللہ رب العالمین نے اس کو مباح کر دیا۔ تو اسی طریقے سے انسانی ضرورت، انسان کی فطرت کا تقاضا نکاح ہے، تو اللہ رب العالمین نے اس کو بالکل آسان کر دیا، اللہ کے رسول نے بالکل آسان کر کے بتلا دیا، اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے اس پر عمل کر کے بتلا دیا۔ لیکن ہمارے ہاں چونکہ بر صغیر کے اندر ہندو مسلمان ساتھ رہتے تھے، اور پھر اسی طریقے سے میڈیا کی ایک طاقت ہے، اس میڈیا کے اندر دیکھ دیکھ کر ہم نے نکاح کو اتنا مشکل کر دیا، اتنا مشکل کر دیا کہ اس کے نتیجے کے اندر بچے بچیاں اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، خوش شکل ہیں، خوش کردار ہیں، با اخلاق ہیں، لیکن ان کا نکاح نہیں ہو پاتا کیونکہ باپ کے پاس اتنا پیسہ نہیں کہ وہ نکاح سے پہلے کی رسومات ادا کرنے کے لیے اتنی دولت چاہیے۔ آپ سوچئے کہ آج یہ حال ہو گیا، ایک صاحب قصہ سنانے لگے، تعجب ہوا کہ سمجھدار حلقے کے اندر یہ واقعہ رونما ہوا کہ بارات کو بلایا گیا،
दुल्हन वालों ने खाना तैयार किया, हॉल के अंदर तमाम चीजें इज्जतदार तरीके से रखी गई। अब उनके यहां तकरीब से पहले रस्में होती हैं कि मसलन हार बांधने की रस्म है, शलवार पहनाने की रस्म है, कुर्ता पहनाने की रस्म है, मेहंदी लगाने की रस्म है। ये तमाम रसूमात के बाद फिर डांस होता है। डांस की तकरीबात करते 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 दुल्हन वाले इंतजार कर रहे हैं, ढोल बाजे बजाते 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 नाचते गाते उछलते कूदते रात के 2:30 बजे बारात पहुंचती है। अब जाहिर सी बात है कि रात के 2:30 बजे बारात पहुंची तो खाना 2 दफा भी गर्म कीजिए तो ठंडा हो जाएगा। अब लड़की वालों को जलील करने के लिए कहने लगे, हमको आपने ठंडा खाना दिया, हम आपके खाने के भूखे और मोहताज नहीं। पूरी बारात को ले गए होटल के अंदर, वहां पर खाना पकवाया और खाना खा के फिर फारिग होके आए और कहने लगे, अब दुल्हन की रुख्सती करवाओ। ये क्या मुसलमान माशरे के अंदर होना चाहिए? ये क्या काम माकूल है? क्या किसी की इज्जत से खिलवाड़ करना ये माकूल बात है? आज तक, यानी आज तक की इत्तला के मुताबिक, वो लड़की घर में बैठी हुई है इस इंतजार में कि उसको रुख्सत करके उसका शौहर ले जाए। निकाह से पहले इतनी रसूमात रखी जाती हैं, इतनी तकरीबात रखी जाती हैं, उन तकरीबात पे जो पैसा खर्च किया जाता है, तो आप हैरान रह जाएंगे कि एक शादी की तकरीब में 8 करोड़ रुपए खर्च किए गए एक लड़का और एक लड़की की शादी। क्या ये इस्लामी तरीका है? क्या जिस आदमी के पास 8 करोड़ नहीं होंगे तो वह आदमी निकाह नहीं करेगा? और निकाह नहीं करेगा अगर किसी आदमी को पेशाब लग रहा है तो उसको पेशाब किए बगैर करार नहीं आएगा। अगर किसी आदमी को कज़ाए हाजत की जरूरत है तो उसको उस वक्त तक बैतुल खला से फरागत नहीं मिलेगी जब तक कि वो फारिग ना हो जाए। तो ये प्यास लग रही है, जब तक वो प्यास नहीं बुझाएगा तो उस पानी नहीं पिएगा तो प्यास नहीं बुझेगी। तो इसी तरीके से ये फितरी तकाजा अगर मुश्किल हो जाएगा और गैर फितरी तकाजे आसान हो जाएंगे तो उसका अंजाम क्या होगा? बेहयाई की सूरत में होगा, उसका अंजाम बेगैरती की सूरत में वजूद में आएगा। आज बदकिस्मती से हमारे माशरे के अंदर बेहयाई बड़ी तेजी से परवान चढ़ रही है और अंडरस्टैंडिंग के नाम पर कई कई महीने लड़का लड़की बहसीदे दोस्त के घर के अंदर रहते हैं। ये पहले यूरोप का कल्चर था, आज बदकिस्मती से हमारे माशरे में ऐसे एक दो नहीं गुनागू मसाइल जन्म ले चुके हैं। बेशुमार ऐसे वाकयात रूनुमा हो चुके हैं कि जिसके अंदर अंडरस्टैंडिंग के नाम पर लड़की आ रही है, लड़का जा रहा है, घर में आ रहे हैं, खानदान की तकरीबात में आ रहे हैं, फिर मरी घूमने जा रहे हैं, वहां से वापस आए, अभी भी अंडरस्टैंडिंग पैदा नहीं हुई। हालांकि पहले माशरे के अंदर बाप माँ ने पसंद किया और शादी कर ली, पूरी जिंदगी गुजर गई, पोते नवासे हो गए और बराहत वाली जिंदगी गुजर गई। और आज इतने अरसे तक अंडरस्टैंडिंग के नाम पर जिंदगी गुजारने के बाद किसी बात पर ना इत्तेफाक हुई, उस लड़की को लात मारी, लड़के ने लड़के को लात मारी और दोनों जो है अब परागंदा ख्यालात के साथ, परागंदा कैरेक्टर के साथ माशरे का एक फजूल पुर्जा बन गए। अब मुझे बताइए कि जो माशरे का एक फजूल पुर्जा है वो माशरे के तामीर का काम करेगा या माशरे के ऊपर बोझ बन के जिंदगी गुजारेगा? और एक फर्द अगर खराब होगा तो उसके अतराफ के अंदर जितने भी उसके रेडियस में आएंगे लोग वो बर्बाद होते रहे। ये मुस्लिम माशरा नहीं, ये इस्लामी कल्चर नहीं है। लड़की को बेवकूफ बनाकर नंगा कर दिया गया, उसको ये बतलाया जा रहा है कि हम तुमको इज्जत दे रहे हैं। इज्जत क्या दे रहे हैं? उसकी इज्जत को तार तार कर रहे हैं। हम रोशन ख्याल हैं, मर्द और जन के आजादाना इख्तलात के मुखालिफ नहीं, ये एक नारा है बहुत प्यारा सा, लेकिन इसके नतीजे में जो माशरे के फजूल अफराद तैयार हो रहे हैं उसका तसव्वुर नहीं। और
इंसान को अगर सही सिम पर राहत और सुकून का सामान ना हो तो वो डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। तो उसका नतीजा ये हो रहा है कि वो मासूम बच्चे जो फूल थे, वो बच्चे बड़े होते होते खारदार कांटे बन रहे हैं और ऐसे डिप्रेशन का शिकार है जो हवास बाख्ता है और फजूल वाहियात अबाही तबाही, न उनको दुनिया की फिक्र है न आखिरत की फिक्र। ऐसा माशरा परवान चढ़ाया जा रहा है और वो कल्चर लाया जा रहा है जो कल्चर तजुर्बा करने के बाद नाकाम करार पाया गया और उस माशरे की तबाही के अंदर कोई शक नहीं रहा, कोई शक की गुंजाइश नहीं रही, उसको हम आज अपनी नस्ल को देना चाह रहे हैं। ज़राए इब्लाग के जरिए से भी, कल्चर फेस्टिवल के जरिए भी और मुख्तलिफ फैशन शो के जरिए से भी, मुख्तलिफ अंदाज से और डिजाइनर की फेस्टिवल के जरिए से हम अपनी नस्ल को जो चीज दे रहे हैं वो तबाही की चीज है। आप मुझे बताइए कि ठंडा और गर्म तार करीब रख दिया जाए और चिंगारी ना निकले, ये कैसे हो सकता है? अल्लाह ने, अल्लाह के रसूल ने फितरी तकाजे को पूरा करने के लिए फितरी तरीका रखा, मुअज्जज तरीका रखा कि लड़के के ऊपर भी जिम्मेदारी डाली गई, लड़की के ऊपर भी जिम्मेदारी डाली गई और इनके बड़ों के ऊपर भी जिम्मेदारी डाली गई, ताकि जब एक दरख्त, एक पौधा निकला है तो उसकी शाखें अगर कमजोर और नातवाह हैं और उसको सही नहज में परवान चढ़ेंगे तो वह खूबसूरत एक दरख्त बन जाएगा, फलदार दरख्त बन जाएगा। लेकिन अगर उसको यूं ही छोड़ देंगे तो आप खारदार कांटों वाले दरख्तों को देखिए जंगल के अंदर कैसे निकले हैं, और वहां कदम कदम पे खतरा होता है कि पांव छन्नी हो जाएगा, पांव में कांटे चुभ जाएंगे, जिस्म छन्नी हो जाएगा, कपड़े तारा तारा हो जाएंगे, उसका ताना बाना बिखर जाएगा और पूरी तबाही का सामान हो जाएगा। ये माशरा, ये इंसानी माशरा है या कुत्ते बिल्ली का माशरा है, खुद सोच सकते हैं। और फिर आप देखिए कि अल्लाह के रसूल ने इस निकाह को आसान किया, आज यही निकाह मुश्किल है। आज अगर एक आदमी का तकाजा एक से पूरा नहीं हो रहा तो उस शरीयत कहती है आप दो कर लीजिए, आप तीन कर लीजिए, आप चार कर लीजिए, चार से तजावुज नहीं कीजिए क्योंकि इससे ज्यादा आप संभाल नहीं सकेंगे। तो नौबत यहां तक आ गई कि अगर ये खुद सुने हुए वाकयात दर्ज कर रहा हूं, खुद पूछे हुए वाकयात दर्ज कर रहा हूं कि लोगों ने हमसे पूछा कि खातून ये कहती है कि मुझे मालूम है मेरा मियां कई जगह मुंह मारता रहता है, मुझे ये बर्दाश्त है वो 100 जगह मुंह मारे लेकिन बीवी में एक होनी चाहिए, यानी इस पर आमादा है कि गुनाह जितना चाहे कर ले लेकिन बीवी में एक हो और चाहे मेरी ख्वाहिश पूरी ना करे। और अफसोस की बात, अफसोस सद अफसोस ये कहना पड़ता है कि वो मुअज्जज, वो शराफत, जो शराफत का ताज अल्लाह ने औरत के सर पर रखा था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जो मकाम दिलाया था और कहा था अल जन्नत तहत अक़दामी उम्महातिकुम, के औरत तुम जिसको मुजिबे नंगोआर समझते हो, जिसको तुम खिलौना समझते हो, वो इतनी मुअज्जज है कि अगर कोई जन्नत में जाना चाहता है तो मां के कदमों तले जन्नत रख दी। उस औरत को पस्ती के अंदर ऐसा ढकेल दिया कि अत्तू फत्तू नत्तू, चौकीदार जमादार भंगी और खान सामा और सौदा लाने वाला, उससे उनके तकाजे पूरे किए जा रहे हैं। ये इंसानों का माशरा, ये इस्लामी माशरा। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के अंदर एक सहाबी है अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु तआला, जो बहुत मालदार सहाबी के, बुखारी शरीफ के अंदर इनकी मीरात की तकसीम एक बहुत अहम बाब है, इसी दौलत छोड़ के गए। अब्दुर्रहमान इब्न औफ रजी अल्लाह तआला एक मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फजर में मुलाकात करते हैं तो उनके कमीज के ऊपर
एक जर्द रंग का निशान नजर आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं कि अब्दुर्रहमान ये कैसा निशान है, तो अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल, गुज़िश्ता रात मैंने शादी की है, दुल्हन के मुनासबत से मैंने यहाँ खुशबू लगाई थी, ये उसका निशान है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं कहते कि तुम इतने मालदार थे, तुम्हारे पास कोई दौलत की कमी थी, हम मदीने में मौजूद थे, तुमने हमको नहीं बुलाया, आज से हमारा तुम्हारा बायकॉट हो गया। आज माशरे के अंदर ये सूरत हाल भी पैदा हो गई कि बहनोई अकड़ के बैठा हुआ है, चचा अकड़ के बैठे हुए हैं, मामू अकड़ के बैठे हुए हैं, खाला अकड़ के बैठी हुई है, दूल्हा जब तक मेरे पाँव को हाथ नहीं लगाएगा तब तक मैं शादी हॉल में नहीं आऊंगी। ये मुस्लिम माशरा, हालांकि ये तरीका जो रखा था ये खानदानों को जोड़ने का तरीका रखता था, एक बा अखलाक और बा जमीर नस्ल को परवान चढ़ाने का तरीका रखा था, फितरी तकाजे को पूरा करने का तरीका रखा था, इसको हमने जंगो जदल का तरीका बना लिया, हमने अदावत और दुश्मनियों का तरीका बना लिया, हमने नाराजगियों का तरीका बता दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमान इब्न औफ रजी अल्लाह तआला के रिश्तेदार भी होते हैं, उसके बावजूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिकवा नहीं फरमाया, फरमाया बारकल्लाहु लका व बारकल्लाहु अलैका व जमा बैनकुमा फी खैर, बरकत हो तुम्हें, और खुशी का इजहार फरमाया, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बतलाना चाहते थे कि निकाह एक फितरी तरीका है, इस फितरी तरीके को आप बैतुल खला जाते हैं तो क्या बैतुल खला जाए नहीं, आप ढोल बजाते हैं ऐलान करते हैं कि मैं बैतुल खला जा रहा हूं, और बैतुल खला से बाहर निकल के कहते हैं मुबारक हो मैं बैतुल खला से बाहर आ गया, ये फितरी तरीका है, फितरी तकाजा है, इसको पूरा कर रहे हैं, आप वुजू करने जा रहे हैं, एक रूह का तकाजा है, वुजू करने जा रहे हैं तो क्या आप ऐलान करते हैं दोस्तों बुजुर्गों मैं वुजू करने जा रहा हूं, और वुजू मुकम्मल हो गया फिर देखो मैंने वुजू कर लिया है, ऐलान करते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे शिकवा नहीं किया, उनको दुआ दी और तालीम दी कि निकाह को इस तरह आसान कर दो कि गुनाह के रास्ते मुश्किल हो जाए। इसी तरीके से एक सहाबी हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई चहीते सहाबी, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तज़किरा किया कि ऐ अल्लाह के रसूल मैंने शादी कर ली, तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया है तुमने शादी कर ली और हमको बतलाया भी नहीं, उठो हमारे मजलिस से जाओ, तुम कैसे मुरीद हो, हमें बुलाया नहीं तुमने, नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पर उनसे फरमाया ये बतलाओ तुमने कुंवारी से शादी की है या सईबा से शादी की है, तो उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल बड़ी औरत से शादी की, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया हल्ला बिकरन तुमने कुंवारी से शादी क्यों नहीं की, तो उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मेरे वालिद साहब का इंतकाल हुआ था, वालदा का इंतकाल हुआ था, मेरी बहनें छोटी थी और उन बहनों की परवरिश के लिए मिच्योर औरत चाहिए थी, तो इसलिए मैंने बड़ी औरत से शादी की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुआ फरमाई। अब आप देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ दे रहे हैं और तालीम दे रहे हैं कि निकाह को इस कदर आसान कर दो, और जिस तरह का माशरा परवान चलाया जा रहा है, तो आप में से जो लोग फॉरेन कंट्री में सफर करके गए हैं वो देख चुके हैं अपनी आंखों से बर्तानिया के अंदर और यूरोप के अंदर के रास्ते के अंदर शराब पीकर रात को शब बेदारी करने के बाद औरतें रोडों के ऊपर ऐसे बिरहना पड़ी हुई है कि इससे ज्यादा जिल्लत का कोई सामान नहीं। ये उस कल्चर की तस्वीर है जिस कल्चर को हम अपनाने जा रहे हैं या अपना चुके हैं या अपनाने के मरहले में दाखिल हो रहे हैं, और इसका नाम रोशन पाकिस्तान रखा जा रहा है। हालांकि इससे ज्यादा तारीफ पाकिस्तान नहीं होगा, अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे, अगर बेहयाई बेगैरती हर घर में दाखिल हो गई। आप मुझे बताइए कि जो आदमी हराम तरीके से औलाद को जन्म देगा तो उसके दिल के अंदर उस औलाद की क्या हमदर्दी होगी, बाप के ऊपर कोई जिम्मेदारी होगी, हरगिज नहीं होगी, मां इस जिम्मेदारी के बोझ तले दबेगी जब तक कि वो बच्चा चलने फिरने के काबिल ना हो जाए, तो कैसा माशरा वजूद में आएगा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्होंने इस फितरी तकाजे को पूरा करने का एक फितरी निजाम रखा, फितरी निजाम रखने के बाद फिर पहरेदार बिठा दिए कि इन पहरेदार
چاروں کی موجودگی کے اندر غیر فطری راستہ کوئی اختیار نہیں کر سکتا. پہلا پہرا کیا بٹھایا؟ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، کہ مومنین کو کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہوں کی حفاظت میں نگاہ نیچی رکھیں. اور نگاہ نیچی رکھنے کا نتیجہ کیا ہوگا؟ ویحفظوا فروجہم، ان کی شرمگاہیں محفوظ ہو جائیں گی. اگر نگاہ بھٹکتی رہے گی تو شرمگاہ کی حفاظت کی کوئی ذمہ داری نہیں. قرآن کی یہ ترتیب یہی بتلا رہی ہے کہ اگر شرمگاہ کی حفاظت چاہتے ہو تو نگاہ کی حفاظت کرنی پڑے. پہلے یغضوا من ابصارہم کہا گیا. اور آپ یہ دیکھیے کہ قرآن کریم کے ایک اسلوب، اس پہ غور کیجئے تو آپ کو عجیب بات نظر آئے گی. شیطان نے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے کہا تھا لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. میں چار طرف سے حملہ کروں گا ان کے اوپر، چار طرف سے حملہ کروں گا، سامنے سے حملہ کروں گا، ان کے پیچھے سے حملہ کروں گا، ان کے سیدھی طرف سے حملہ کروں گا، ان کے الٹی طرف سے حملہ کروں گا. شیطان یہ بھول گیا کہ دو حصے باقی ہیں، ایک اوپر اور ایک نیچے. تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان دو راستوں سے تم شیطان کے ان چاروں طرف سے حملے سے حفاظت کر سکتے ہو. وہ کیسے؟ اوپر سے اس طرح کہ تم اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کر لو. اللہ سے جب اپنا تعلق مضبوط کر لو گے تو گناہ تمہارے لیے مشکل ہو جائیں گے. اور نیچے سے اس طرح کہ تم اپنی نگاہوں کو نیچے کر لو تو تمہاری شرمگاہ محفوظ ہو جائے گی. قرآن کریم کا اسلوب بتلا رہا ہے. اور آج یہ سکھلایا جا رہا ہے کہ جو نگاہ نیچے رکھ کے بات کرتا ہے وہ بیوقوف ہے، وہ کھسیانہ ہے، وہ امبیچور ہے. یہ اصطلاحات، موٹی موٹی اصطلاحات اور موٹے موٹے الفاظ اور فنڈامنٹلسٹ، قدامت پسند، یہ ایسے الفاظ دے کے ایک ایسا کلچر پروان چڑھایا جا رہا ہے جس کے اندر آنکھیں بھی بے حیا ہو، زبان بھی بے حیا ہو، کان بھی بے حیا ہو، قلب بھی بے حیا ہو، دماغ بھی بے حیا ہو، تو پھر معاشرہ ذمہ دار کیسے ہوگا؟ آپ یہ دیکھیے کہ آنکھوں کی حفاظت بعض دفعہ لوگوں کے ایمان کا ذریعہ بن جاتی ہے. ایک شخص مذہبی اسکالر تھا، غالباً مصر سے اس کا تعلق تھا، تو اس سے ایک خاتون انٹرویو کرنے آئی. تو انٹرویو کے اندر دو گھنٹے تک اس نے سوالات کیے اور وہ بندہ یوں نگاہ نیچی رکھ کے جوابات دیتا رہا. دو گھنٹے کے بعد اس عورت نے پوچھا کہ میں تم سے دو گھنٹے سے گفتگو کر رہی ہوں لیکن تمہاری نگاہ اٹھی نہیں، آخر وجہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ ہمارے اللہ نے اور ہمارے رسول اللہ نے نگاہوں کی حفاظت کا حکم دیا ہے. اس کا یہ عمل دیکھ کر وہ مسلمان ہو گئے کہ جس کے رسول اتنے پاکیزہ کردار کے مردوں کو تیار کریں تو وہ رسول کا دین کیسا ہوگا. اسی طریقے سے حضرت عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے ذریعے سے اللہ رب العالمین شام میں فتوحات کا سلسلہ فرمایا. ایک قلعے کا محاصرہ کر لیا. محاصرہ کرنے کے بعد کافی دن گزر گئے، وہ قلعہ فتح ہو کے نہیں دے رہا، قلعہ فتح ہو کے نہیں دے رہا. ادھر جو قلعے کے اندر افراد موجود تھے، ان لوگوں نے مشورہ کیا، اس علاقے کے بادشاہ نے اور ذمہ داروں نے مشورہ کیا کہ مسلمانوں کو ایک چال کے ذریعے سے زیر کر دیا جائے. اور چال یہ چلی انہوں نے کہ دیکھو ہم دروازہ کھول رہے ہیں قلعے کا، ہم نے شکست تسلیم کر لی ہے، تم آؤ ہمارے بادشاہ سے بات چیت کر لو اور قلعے کے اندر آ جاؤ. ادھر جب یہ پیغام پہنچا، ادھر وہ تیاری کر رہے ہیں، اس کا کسی مسلمان کو پتا نہیں کہ قلعے کے دروازے سے لے کر بادشاہ کے محل تک دو رویا خواتین، حسین جمیل خواتین کو زربق لباس میں بٹھا دیا گیا اور ان کو یہ کہا گیا کہ یہ سارے خلیج سے آ رہے ہیں، عرب سے آ رہے ہیں، اور عرب کے اندر اتنے دنوں سے ریگستان کے لوگ ہیں، اتنے دنوں سے اپنے گھر بار سے دور ہیں، تو ان کے دل کے اندر جنسی خواہش ہوگی، یہ تمہاری طرف متوجہ ہوں گے، تو تم سب ان کو جو ہے موقع دے دینا، ان سے الجھنا نہیں، اور ہم پیچھے سے حملہ کر کے ان سب کو ختم کر دیں گے. یہ انہوں نے تدبیر کی اپنے اعتبار سے بہت دانش مندی کی.
इधर अल्लाह रब्बुल आलमीन के नबी की उम्मती और उनके नाइबीन, उनके जो सरदार हैं, जो उनके जिम्मेदार हैं, वो फरमा रहे हैं कि देखो किले के अंदर हम जा रहे हैं, लेकिन कुरान करीम की एक आयत में तुम्हें सुना रहा हूं, इस आयत पर हम सबको अमल करना है कि कुल लिल मुमिनीन यगुद्दु मिन अबसारिहिम, के मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए मोमिनीन को कि वो अपनी निगाहें नीचे रखें। तो लिहाजा सबको निगाह नीचे रखनी है। और हदीस में आता है इत्तकू फिरासतल मुमिन फइन्नहु यज़हरु बिनूरिल्लाह, मोमिन की फिरासत से डरो क्योंकि वो अल्लाह के नूर से देखता है। तो वो फिरासत ईमानी हजरत उबैदुल जर्राह रज़ी अल्लाह तआला के अंदर मौजूद थी, उन्होंने ये ऐलान किया। अब दरवाजा खोला गया, पूरा लश्कर दाखिल हुआ और दाखिल होने के बाद निगाह नीचे रखे हुए महल तक पहुंच गया। अब जितने लोग देख रहे थे वो शुज़्ज़र रह गए कि इतनी हसीन औरतें, इतने हसीन लिबास, और किसी ने आंख उठा के नहीं देखा। तो वहां जो लोग मौजूद थे वो सारे के सारे मुसलमान, और किला भी फतह हो गया। ये एक छोटा सा अमल है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कयामत तक के लिए इसका नतीजा बतला दिया कि छोटे छोटे आमाल जिनको तुम छोटा समझ रहे हो, ये छोटे नहीं है। इनके जरिए से बड़े बड़े इनकलाबात आ जाते हैं, इनके जरिए से जिंदगी की काया पलट जाती है। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, अन्नज़रु सहमुम मस्मूमुम मिन सिहाम इबलीस, कि ये बदनिगाही ये एक तीर है, और तीर भी कौन सा, जहर के अंदर बुझा हुआ। मिन इबलीस, मिन सिहाम इबलीस, इबलीस के तीरों में से एक तीर। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, मीडिया के अंदर बदकिस्मती से पहले तो इंडिया के चैनल होते थे जो बेहयाई दिखलाते थे, आज बदकिस्मती से हमारे मुसलमान चैनल जो बंद नहीं कर सकते ना, कम से कम कौम की तामीर तो कर सकते हैं, लेकिन कौम की तामीर करने के बजाय कौम की तकरीब कर रहे हैं। ऐसे लिबास, ऐसी उरियान बातें, ऐसी उरियान गुफ्तगू, यानी लोग बतला रहे हैं कि अब पाकिस्तान का टीवी देखकर लगता ही नहीं कि ये इंडिया का चैनल है या पाकिस्तान का चैनल है। तो ये किस तरफ ले जा रहे हैं अपनी कौम, और उसका नतीजा क्या हो रहा है? जब निगाह भटकेगी तो यकीनी बात है कि इंसान भटकेगा। जब इंसान भटकेगा तो घर के अंदर दरारें पैदा हो जाएंगी। अब बीवी अच्छी नहीं लग रही, घर का माहौल अच्छा नहीं लग रहा, फला औरत अच्छी लग रही, फला फला ये चीज अच्छी लग रही, फला मर्द अच्छा लग रहा है, फला ये बात अच्छी लग रही, उसका नतीजा क्या हो रहा है? पूरा माशरा एक बेइत्मीनानी का शिकार होता चला जा रहा है। गुनाह की नहुसत वो अपनी जगह पर, बदनिगाही की नहुसत वो अपनी जगह पर। जब इंसान बदनिगाही करता है तो उसका दिल जो है घुटन पैदा हो जाता है। जब दिल में घुटन पैदा हो गई तो जितनी आसाइश का इंतजाम कर लीजिए, ये आसाइश आपके दिल के अंदर सुकून फराहम नहीं करेगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको इन अहकाम पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आपने कहा ना हमने ये यहाँ पर हाल ना बनाओ, इसी की निकाह को आसान करो, इसी वजह से हमने मसीह की जो फीस है ना हम नहीं लेते निकाल। ये मस्जिद कमेटी के जनरल सेक्रेटरी साहब आज सुलेमान यूसुफ सुलेमान साहब बता रहे हैं कि हमने निकाह को आसान करने के लिए यहाँ तक किया कि मस्जिद में अगर आप निकाह करने आ रहे हैं तो मस्जिद के अंदर हालांकि पंखा भी इस्तेमाल हो रहा है, लाइट भी इस्तेमाल हो रही है, माइक भी इस्तेमाल हो रहा है, अफराद भी इंगेज हैं, लेकिन मस्जिद को हमने हॉल भी बनाया कि इसके अंदर कोई फीस नहीं रखी कि आप जो है मस्जिद की फीस देंगे तो निकाह होगा। दूसरे नंबर पर साथ साथ ये पैगाम भी दे रहे हैं कि मस्जिद के अंदर जब आप निकाह में तशरीफ लाते हैं तो निकाह के अंदर आकर निकाह को मस्जिद को हॉल की तरह बनाकर खूब जोर जोर से बातें कर रहे होते हैं, ठट्टे मार रहे होते हैं, और खजूर खा के गुटलियां वहीं फेंक रहे होते हैं, रैप वहीं पर फेंक रहे होते, रैप जो होता है टॉफी लपटी हुई जिसके अंदर उसको वहीं फेंक दिया। ये तमाम चीज़ें इससे भी बचा जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको अपने दीन की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।